अगर कोई कैंप फायर कुकिंग एनीमे देख रहा है तो तुम लोगों ने भी नोटिस करा होगा कि उसमें कुकिंग वाले सीन कुछ ज्यादा ही रियलिस्टिक लगते हैं, और इसका रीजन है कि ये एक्चुअली में रियल ही है, बस रेफरेंस के साथ। इस एनीमे को वही स्टूडियो बना रहा है जिसने जुजुत्सु काइसेन और अटैक ऑन टाइटन को बनाया था, स्टूडियो माप्पा। एंड उन्होंने इस एनीमे में सारे फूड सीन्स को बनाने के लिए अपने स्टूडियो में रियल लाइफ कुकिंग करी है और फ्रेम बाय फ्रेम एज रेफरेंस यूज करा है यहाँ। जैसे तुम इस क्लिप में देख सकते हो, परफेक्शन देने के लिए रियल लाइफ कुकिंग को किस तरीके से एनीमे में कन्वर्ट करा गया है। एंड क्रेजी चीज, इस एनीमे का प्लॉट ही कुकिंग बेस्ड है। ये एक इसिकाई एनीमे है जिसमें मेन कैरेक्टर दूसरे वर्ल्ड में टेलीपोर्ट हो जाता है, जहां उसके पास एक स्किल होती है जिसके यूज से वो अर्थ में किसी भी सुपरमार्केट से कुछ भी सामान मंगवा सकता है। नाउ इसका यूज करके ये न्यू वर्ल्ड में अपनी कुकिंग से सबको इंप्रेस करता है। बेसिक सा हार्ट वार्मिंग एनीमे है जहां पे एक्शन की जगह कुकिंग पे फोकस करा है। एंड अगेन द नेम इज कैंप फायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड।